बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त वीडियो देखने वाले और खैर आफियत से होंगे और जहाँ भी होंगे अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। आज दोस्तों को दिखाना है अल्हम्दुलिल्लाह 60 बच्चे का टारगेट है अल्हम्दुलिल्लाह अपने भाइयों को दिखाने का। जो हमारा मकसद है आप दोस्तों को प्राइस और मकूल और मुनासिब भी देनी है और स्टेप पर स्टेप दिखाने हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जो लाड आप दोस्तों को पसंद आए तो मुझे स्क्रीनशॉट कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो लाड अपने भाइयों को मिली जाएगी। पहले नंबर पे अल्हम्दुलिल्लाह एक बच्चे की प्राइस वगैरह बताएंगे और कितना बच्चे हैं एक लाड में अल्हम्दुलिल्लाह, वो आप दोस्तों को पूरी लाटेंगे और रेट वगैरह सारा कुछ अपने भाइयों को पूरी डिटेल देंगे और बकाया खुद चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह और बकाया प्राइस वगैरह मुनासिब भी होगी अल्हम्दुलिल्लाह और आला क्वालिटी के बच्चे खड़े हुए हैं और प्राइस मकूल और मुनासिब। और ये है टोटल 15 बच्चे और बे यार औरतें घर आए लो और टोटल हैं ये 15 बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह और बकाया प्राइस वगैरह बताएंगे। आज वीडियो थोड़ा लंबी होगी ताकि बच्चे जानवर भी काफ़ी आज दोस्तों को मैं दिखा रहा हूँ, प्राइस वगैरह मुनासिब भी बताएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। ये 15 बच्चों की प्राइस भी बताता हूँ। ये सेहतमंद भी है और डबल हड्डी में है और पहले नंबर पे ये क्वालिटी जो आपको दिखा रहा हूँ बकाया भी आप दोस्तों को ऐसे ही दिखाने हैं और स्टेप पर स्टेप अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्त वीडियो एंड तक देखते रहें और सेहतमंद और तकरीबन इनकी एज वगैरह भी बताते हैं और 10 दिन और 5 दिन 20 दिन इनकी एज वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह और बकाया इनकी प्राइस वगैरह बता देते हैं अपने भाइयों को। ये फाइनल लाट का रेट बताएंगे और कमी पेशी के साथ ही बताएंगे और कमी पेशी नहीं होगी। अगर आप दोस्तों को चाहिए तो मोहम्मद इरफान गोट फार्म की तरफ रब्ता करें। कार्गो सर्विस हमारी आल पाकिस्तान में, आप दोस्त जहाँ भी मंगवाना चाहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वेलकम। आप दोस्त अगर मेरे फार्म का विज़िट करना चाहते हैं, मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस और जामपुर रोड अल्हम्दुलिल्लाह, आसानी से हमारे फार्म की अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्त विज़िट कर सकते हैं और बकाया बच्चे देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत प्रिंट वाले बच्चे हैं और बकाया इनकी प्राइस वगैरह बता देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मुनासिब भी प्राइस बताएंगे और ये फ़ाइनल मिलेंगे 35,000 के अल्हम्दुलिल्लाह। 15 बच्चे और कमी पेशी के साथ और मज़ीद अपने भाइयों को अच्छे जानवर दिखाता हूँ और तकरीबन 60 बच्चे अपने भाइयों को इस वीडियो के अंदर दिखा देंगे माशाल्लाह। और दूसरी लाड आपको दोस्तों को मैं दिखाता हूँ, स्टेप पर स्टेप दिखाने हैं, प्राइस वगैरह भी बताएँगे अल्हम्दुलिल्लाह। फिर से अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी लाट अपने भाइयों को दिखा रहे हैं। 8 बच्चे हैं और अगर आप दोस्त थोड़े भी ख़रीद सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह बकाया, इसी वजह से आप दोस्तों को स्टेप पर स्टेप दिखा रहे हैं। 8 बच्चे ये दिखा रहा हूँ, 15 बच्चे पहले अपने भाइयों को दिखाए हैं और बकाया प्राइस वगैरह इनकी भी मुनासिब ही होगी अल्हम्दुलिल्लाह और ब्लैक बीतल में अल्हम्दुलिल्लाह और आला क्वालिटी में बच्चे हैं और ख़ूबसूरत बच्चे हैं। बकाया इनकी प्राइस वगैरह भी बताते हैं और मुनासिब भी प्राइस होगी अल्हम्दुलिल्लाह। ये 8 बच्चों का भी फ़ाइनल रेट लगाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आप दोस्तों को चाहिए तो अल्हम्दुलिल्लाह ये फ़ाइनल रेट लगेगा आप दोस्तों के लिए 8 बच्चों का और बकाया प्राइस वगैरह वैसे भी हमारी मुनासिब ही होती है। और हमारे चैनल पे जाएं और विज़िट करें अल्हम्दुलिल्लाह, जितना भी हमारी वीडियो अपलोड हुई होगी अल्हम्दुलिल्लाह रेट मुनासिब ही होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह बकाया इनके रेट वगैरह भी बता देते हैं 8 बच्चों का। और बकाया इनके कानों की लेंथ चेक करें और ख़ूबसूरती चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह, आप दोस्तों को मज़ा आएगा अल्हम्दुलिल्लाह। बकाया प्राइस वगैरह इन 8 बच्चों की भी बता देते हैं। ये बड़े बड़े बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तकरीबन 20 दिन के और 25 दिन के ऐसे ही बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह और बकाया इनकी प्राइस वगैरह भी बताते हैं और क्वालिटी चेक करें और बकाया ये चेक कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ही खूबसूरत 8 बच्चे खड़े हुए हैं और बकाया इनकी प्राइस वगैरह भी बता देते हैं और बकाया इनकी खूबसूरती आप खुद चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ही मुनासिब रेट पे इनमें 3-4 जो है ना बीतल में है और एक जो है ना नाची में है और डांसर में और बकाया खूबसूरती पूरी है इनकी। ये फ़ाइनल मिलेंगे आप दोस्तों को, प्राइस वगैरह बता देते हैं। फ़ाइनल जो है ना 24,000 के हिसाब से 24,000 के मिलेंगे 8 बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह। फ़ाइनल रेट लगा दिया है कमी पेशी के साथ। अगर चाहिए तो मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, आप दोस्त रब्ता कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह और बकाया इनकी खूबसूरती और लेंथ चेक कर सकते हैं। ऐसे बच्चे आप दोस्तों को किसी गोट फार्म में नहीं मिलेंगे, सिर्फ मोहम्मद इरफान गोट फार्म की तरह मिलेंगे। टोटल आप दोस्तों को मैंने और 23 बच्चे दिखा दिए, 8 ये वाले 15 पहले 23 बच्चे और भी आपने भाइयों को मैं दिखाता हूँ। टोटल 60 बच्चा दिखाना है और बकाया अल्हम्दुलिल्लाह। और तीसरी लाट अपने भाइयों को दिखा रहा हूँ 20 बच्चों की और बकाया इनका रेट वगैरह भी मकबूल होगा, मुनासिब भी होगा। और वीडियो से ज़्यादा लाइक शेयर और कमेंट करें अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छी अपने भाइयों को वीडियो मिलती रहे। और बकाया ये है अबलग टाइप में वाइट कलर में राजनपुरी में और बीतल में नाची में डांसर अल्हम्दुलिल्लाह
बहुत ही खूबसूरत। और अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो एंड तक देखते रहें, प्राइस वगैरह मुनासिब ही बताएंगे और इनकी फ़ाइनल प्राइस बताएंगे। सिर्फ 60,000 के हिसाब से मिलेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और फाइनली प्राइस बता दिए 20 बच्चों की। अगर चाहिए तो मेरे नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, आप दोस्त रब्ता कर सकते हैं। सिर्फ 3,000 के हिसाब से पर पीस मिला जाएगा। और 20 ये दिखाएँ और 23 बच्चे पहले दिखाए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और बकाया भी अपने भाइयों को मैंने दिखाना है, टोटल 60 बच्चा दिखाना है इस वीडियो के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो एंड तक देखते रहें और बकाया एक बच्चे के अपने भाइयों को शौक़ करा देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज वीडियो भी काफ़ी ज़रा लंबी होएगी तो महसूस नहीं करना, आप दोस्तों के लिए अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी जानवर दिखाने हैं। और अगर आप दोस्तों को छोटी लाट चाहिए, बड़ी लाट चाहिए, हर क्वालिटी के हर पूरी लाट के आप दोस्तों को रेट वगैरह भी बता देता हूँ और प्राइस वगैरह मुनासिब ही है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट करें। जहाँ से भी मेरे दोस्त मेरी वीडियो दिलचस्पी से देखते हैं, मैं दिल से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और मेरे सब्सक्राइबर बने, अच्छी वीडियो मिलती रहे अल्हम्दुलिल्लाह। बकाया आप दोस्तों को मज़ीद अच्छे बच्चे मैं दिखा देता हूँ। और माशाल्लाह ये खड़े हुए 7 बच्चे। बकाया इनका रेट वगैरह भी बता देते हैं। इनमें 3 है राजनपुरी में, 3 है अबलग टाइम में अल्हम्दुलिल्लाह। बकाया वीडियो एंड तक देखते रहें, आप दोस्तों को मज़ा आएगा वीडियो देखने में। और बकाया इनकी प्राइस वगैरह भी बता देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मुनासिब भी प्राइस होगी अमृतसरी बीतल में अल्हम्दुलिल्लाह और आला क्वालिटी में। और बकाया इनके रेट वगैरह भी बताते हैं और क्वालिटी चेक करें, बहुत ही प्यारे। जिनकी एज अल्हम्दुलिल्लाह 5 से 10 दिन और प्राइस सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह मुनासिब भी बताएंगे। और वीडियो एंड तक देखते रहें, आप दोस्तों को मज़ा आएगा वीडियो देखने में। और 7 बच्चे ये मैंने दिखा दिए और पहले 23 बच्चे एक दिए हैं, टोटल पहले 43 बच्चा दिखा दिया है अपने भाइयों को अल्हम्दुलिल्लाह। 7 बच्चे ये टोटल 50 हो जाएगा और 10 बच्चे अपने भाइयों को और दिखाने हैं मैंने अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो एंड तक देखते रहें और प्राइस सिर्फ मुनासिब ही देनी है अपने भाइयों के लिए। ये फाइनल प्राइस देंगे 7 बच्चों की सिर्फ 21,000 रुपया अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो एंड तक देखते रहें, लाइक शेयर और कमेंट करते रहें अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसी वीडियो अपने भाइयों को मिलती रहे और अच्छी वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह। बकाया वीडियो एंड तक देखते रहें। 10 बच्चे अपने भाइयों को और मैं दिखा देता हूँ और प्राइस वगैरह मुनासिब ही दी है अल्हम्दुलिल्लाह। और माशाल्लाह लास्ट वाले हैं ये 10 बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह। टोटल 60 बच्चे आप दोस्तों को मैंने दिखा दिए हैं। बकाया प्राइस वगैरह एक ही होगी अल्हम्दुलिल्लाह जो मैंने बता दिए। आप दोस्त व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं और नंबर मेरे स्क्रीन के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। टोटल 60 बच्चा आज की अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो बहुत ही अच्छी वीडियो और मुनासिब रेट वाले जानवर मोहम्मद इरफान गोट फार्म की तरह मिले जाएंगे। आप दोस्त रब्ता करें। अगर आप दोस्तों को बकरियां चाहिए, मुंद्रा चतरा चाहिए, टैडी चाहिए और जितने नस्लों के भी जानवर चाहिए, मोहम्मद इरफान गोट फार्म की तरफ रब्ता करें अल्हम्दुलिल्लाह। आला क्वालिटी के और मुनासिब रेट पे जानवर मिले जाएंगे। और बकाया इन 10 बच्चों की प्राइस वगैरह भी बता देते हैं और बकाया वीडियो एंड तक देखते रहें। आप दोस्त स्टेप पर इस वजह से दिखा रहा हूँ, आप दोस्त स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, ये बच्चे मिले जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। बकाया वीडियो एंड तक देखते रहें, प्राइस वगैरह मुनासिब ही अपने भाइयों के साथ में बता दिए अल्हम्दुलिल्लाह। और वीडियो एंड तक देखते रहें अल्हम्दुलिल्लाह। और बकाया क्वालिटी खुद चेक करें, आप दोस्तों को मज़ा आएगा वीडियो देखने में। और बकाया वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट करें, मेरा सब्सक्राइबर बने। और बकाया मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। दुआओं में याद कीजिए, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।